हेलो गाइस, क्या आपके फ़ोन में भी साउंड की प्रॉब्लम आ रहा है? आपके पास कोई फ़ोन मिला रहा है तो आपको पता नहीं लग रहा है आपके पास फ़ोन कौन मिला रहा है, या फिर रिंगटोन किसी भी चीज़ की आवाज़ आपको देखने को नहीं मिल रही है, आपका फ़ोन बिल्कुल साइलेंटली हो गया है। तो दोस्तों, आपका जो मोबाइल है उसको सही करने के लिए आपको एक मैं ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिससे कि हर एक फ़ोन के अंदर वो सेटिंग होती है, जिससे कि आप उसको ऑन कर देते हैं तो आपका फ़ोन बिल्कुल साइलेंटली हो जाता है। बेशक आपके यहाँ से मीडिया से साउंड वाइब्रेशन ओके है, ठीक है, फिर भी आपके जो फ़ोन के अंदर कॉल आएगी तो भी आपको वो कॉल सुनाई नहीं देगी, किसी का पता नहीं लगेगा आपने किसी को कॉल किया है। तो आपको वो सेटिंग करने के लिए कई बार क्या होता है, वो सेटिंग में से गड़बड़ा जाती है जिससे कि यूज़र को प्रॉब्लम आती है। तो आपको सर्च बॉक्स में यहाँ पे डू नॉट, मैं यहाँ पे जैसे लिख ले रहा हूँ, आप भी यहाँ पे टाइप कर लेना, डू नॉट डिस्टर्ब की एक फ़ोन के अंदर सेटिंग आती है जिससे कि आपका फ़ोन बिल्कुल ही साइलेंटली हो जाता है। आपको पता नहीं लगता है कि मीडिया के अंदर क्या चल रहा है, आप कुछ भी देख रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम आती है, आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब का यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपके फ़ोन में ये वाला ऑप्शन ऑन है तो इसको आप तुरंत प्रभाव से इसको ऑफ कर लें, क्योंकि जो ये आप ये ऑन करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का नया ही म्यूजिक का कोई साउंड सुनाई देगा, नया ही आप कोई वीडियो देखेंगे उसका साउंड आएगा, ठीक है। तो आपको इसको यहाँ पे ऑफ कर लेना है अगर आपका ऑन है तो, ठीक है, क्योंकि कई बार क्या होता है इस केसेस में ये ऑन हो जाता है, तो आप इसको ऑफ कर लेना और आपके फ़ोन है जो 100% ओके हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आप लोगों के एक लाइक सब्सक्राइब हमारा कई गुना तक हौसला बढ़ाता है। दोस्तों, हर एक यूज़र के लगभग ये प्रॉब्लम आ रहा है, फ़ोन साइलेंटली हो जा रहा है और पता नहीं लग रहा आपके पास कॉल कौन कर रहा है, किस किसने आपके पास कॉल किया। तो आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग आपको अपने फ़ोन में देख लेना है और इसको यहाँ से ऑफ कर लेना है अगर आपका ऑन है तो, ठीक है। अगर ये यहाँ से ऑफ है फिर भी आपकी आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप अपने केयर में जाके उसको आप फ़ोन को सही करवा सकते हैं। पर बाकी जो मैंने आपकी जो प्रॉब्लम आ रही है वो बिल्कुल आपको यहाँ पे समझा दिया है कि इस तरह की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है, वो क्यों देखने को मिल रही है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को आप यहाँ पे ऑफ कर लें, ठीक है। तो आपको कोई क्वेश्चन आप कमेंट आप जरूर कर सकते हैं, आपका रिप्लाई